भैया हो कुछ दिन से देखते बड़े जन घटना घटित होता उससे पूरा मर्द समाज में डर के माहौल बन गई बा। तो हम तो भैया यह कहम कि अगर कहीं शादी विवाह कर जाता रहे तो लड़की से उन्हीं के हॉबीज मत पूछल जाए, आदत में हो तो तोहर का पसंद बा का पसंद नहीं के तो डायरेक्ट वो से ही पूछा जाए कि तुम्हारा लाइफ में केहू बा कि ना। अगर बा भैया तो तुम से है कहम कि वो व्यक्ति से शादी ना करो। आई जो समाज के चक्कर में रहता है ना कि समाज क्या बोली कैसे बोली क्या बोली बताओ। अभी 2 दिन मई में बिया भूल, अभी जून में तो व्यक्ति संगे कुछ घटना घटित हो गई, उनकर वाइफे कर दिलस। तो समाज के चक्कर में रहबा जाना तो घंटा हिलावे पड़ी। समाज के खिए बजे तब खुश रहिए।